आपने भी ये जरूर नोटिस किया होगा कि बड़े क्रिएटर अपने वीडियो में साउंड कहाँ से लाते हैं, वो भी बगैर कॉपीराइट। तो आज मैं बताने वाला हूँ कि आप अपने वीडियो में बगैर कॉपीराइट म्यूजिक कहाँ से ले सकते हैं। सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेना है और यहाँ पर सर्च बार पर सर्च करना है youtube-studio.com और यहाँ पर आपको लॉगिन पर क्लिक कर देना है। थोड़ा सा प्रोसेसिंग लेगा। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे म्यूजिक का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको टैप करना है और यहाँ पर बहुत सारे बगैर कॉपीराइट म्यूजिक आपको मिल जाएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब।